फ्रेंड्स, वेलकम टू डिफेंस मैट्रिक्स। तो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस और इंडियन एयरफोर्स अनाउंस कर सकते हैं कैट्स के इन्फिनिटी हाई एल्टीट्यूड सूडो सैटेलाइट को एज एन आईडेक्स प्रोजेक्ट, यानी कि इनोवेशन फॉर डिफेंस एक्सीलेंस, जो कि एक कोलैबोरेटिव एफर्ट होगा एचएएल और नए स्टार्टअप न्यू स्पेस रिसर्च एंड टेक के बीच में। जैसा कि हम कैट्स सिस्टम के बारे में पहले ही डिस्कस कर चुके हैं, जिसको कहते हैं कॉम्बैट एयर टीमिंग सिस्टम, जहां पर अल्फा एस, हंटर और वॉरियर जैसे ड्रोन्स जो हैं वो इस प्रोजेक्ट का हिस्सा है। वहीं पर जो इन्फिनिटी है वो भी एक मेजर पार्ट है, जिसके बारे में हम थोड़ा डिटेल में बात करने वाले हैं। तो इसको आप एक सूडो सैटेलाइट कह सकते हो। ये सोलर पावर ड्रोन है, इसको इन्फिनिटी कहा जाता है और ये करीबन 65,000 फीट की ऊंचाई पे 90 दिन तक उड़ सकता है। तो ये कमाल की सर्विलेंस एबिलिटी को प्रोवाइड कराएगा, जहां पर ये दुश्मन की जो हरकतें हैं उस पर तो निगरानी रखेगा ही, साथ ही साथ जो ऑफेंसिव रोल होंगे उसमें भी कोऑर्डिनेशन जो है वो प्रोवाइड कराएगा। तो ये एज अ वीडियो रिले पॉइंट भी एक्ट करेगा, जैसे कि अगर दूसरे जो ड्रोन्स हैं वो अपने टारगेट को डिस्ट्रॉय करते हैं और वीडियो फीड को लाइव प्रोजेक्ट करते हैं, तो ये उन सिग्नल का रिले पॉइंट एक्ट करेगा और ड्रोन से लेकर जो ऑपरेशनल सेंटर होगा वहाँ पर ये वीडियो को डायरेक्टली रियल टाइम में स्ट्रीम कराने में हेल्प करेगा, ताकि जो किल है उसको कंफर्म किया जा सके। तो ये वेरियस स्टेट ऑफ द आर्ट सिंथेटिक अपर्चर रेडार के साथ आएगा, जहाँ पर ये एनिमी टेरिटरी के अंदर जो एनिमी की मूवमेंट है उसको ट्रैक करने में सक्षम होगा और उस इंफॉर्मेशन को ये शेयर करेगा कैट्स के दूसरे सिस्टम से, जैसे कि वॉरियर लॉयल विंगमैन हो गया, अल्फा एस जो स्वॉर्म ड्रोन्स हो गए और हंटर क्रूज मिसाइल हो गई। तो ये कैट्स सिस्टम का काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट पार्ट है। साथ ही साथ ये इंफ्रारेड और इमेजिंग पेलोड को भी कैरी करेगा, जो कि सिविलियन रोल में डिज़ास्टर के टाइम पे काफ़ी हेल्पफुल होंगे और मिलिट्री रोल में एनिमी की जो मूवमेंट है उसको देखने में सक्षम होंगे। तो इसकी जो ऑपरेशनल कॉस्ट है उसको रेगुलर सैटेलाइट से कम माना जाता है और ऐसा कहा जाता है कि ये 4G और 5G सर्विसेज को भी एनहेंस कर सकता है जहां पर इसकी ज़रूरत हो। तो इसको लेकर जो पॉसिबिलिटीज़ हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। बाकी कावेरी इंजन का जो ड्राई थ्रस्ट वाला वेरिएंट है उसको भी शोकेस किया गया, पिक्चर्स आप देख सकते हैं। तो वहाँ पर जो स्पेसिफिकेशंस बताई गई हैं वो ड्राई थ्रस्ट करीबन 46 किलोन्यूटन्स का बताया गया है और वज़न करीबन 1180 यानी कि 1180 किलोग्राम्स का है। स्पेसिफिक फ्यूल कंजप्शन 0.824 किलोग्राम्स पर आवर का है। बाकी जो इसकी रोटेशनल स्पीड है वो करीबन 10,312 आरपीएम की है और एफिशिएंसी 85% की है। दूसरी चीज़ों को डिस्कस करें तो 70 HTT-40 का जो रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल है वो इशू कर दिया गया है इंडियन एयरफोर्स के द्वारा। तो ये बहुत बड़ी विक्ट्री है HTT-40 प्रोग्राम के लिए, जहां पर HTT-40 गिवन रिक्वायरमेंट पे काफ़ी खरा उतरा है और इंडियन एयरफोर्स का ऐसा मानना है कि जो उनकी रिक्वायरमेंट है ये उससे पूरा करने में सक्षम है। बाकी जो गाइडेड पिनाका है उसकी भी गाइडेंस किट को शोकेस किया है, जहां पर सबसे ऊपर फ्यूज़ है, उसके नीचे GPS पे है, फिर एक्चुएटर पे है, फिर उसके नीचे यूनिफाइड एवियोनिक्स कंप्यूटर यानी कि यूनिएक है और नीचे उसके टेलीमेट्री बे है। तो ये जो गाइडेंस नेविगेशन कंट्रोल किट यानी कि GNC किट है, इसको लगाने के बाद जो पिनाका है उसको गाइड किया जा सकता है। तो यहाँ पर जो एक्सटेंडेड रेंज बताई गई है वो 55 किलोमीटर से बढ़कर 80 किलोमीटर पर हो गई है और जो एक्यूरेसी है वो 60 मीटर CEP की हो गई है। तो ये कुछ इम्पॉर्टेंट अपडेट्स थे एरो इंडिया से। आगे और अपडेट्स आते जाएंगे, हम आपको देते जाएंगे। इसी बात पे इसे ख़त्म करते हैं। लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। जय हिंद।